ओम। वीडियो देख रहे सभी योग साधकों को मैं विकास आप सबको प्रणाम करता हूँ। आज मैं आप सभी को योग के षटकर्म के बारे में थोड़ी सी विधि बताऊंगा। षटकर्म में 6 विधियां होती हैं। उसमें प्रथम विधि नीति की क्रिया होती है। नीति 2 प्रकार से की जाती है, जल नीति और सूत्र नीति। आज हम जल नीति के अभ्यास की क्रिया विधि को यहाँ अभी क्रियान्वित करके प्रयोग करके आप सभी को दिखाऊंगा और कैसे करें, इनमें क्या क्या सावधानियां हैं उन्हें भी बताऊंगा। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें। 3, 2, 1। जल नीति के लिए आप एक जल नीति पॉट लेंगे इस प्रकार का, जो कि आगे से इस प्रकार उभरा रहेगा। ये आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। ये मैंने हरिद्वार से लाया था। इसमें आप इसके गले तक आप कुनकुना वाटर, कुनकुना जल ले लेंगे और उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डाल देंगे। सेंधा नमक, ताकि हमारे GIT ट्रैक को वो नुकसान से जल ज़्यादा एब्जॉर्ब ना हो, उससे बचाएगा। इसको करने की विधि क्या है, इतना हम जल ले दिए, इसको उसमें सेंधा नमक डाल दिए। अब हम सामने खड़े हो गए और एक नॉस्ट्रिल में, नासिका के एक भाग में इसको जल को डालेंगे ऐसे, और मुख से श्वास लेंगे और छोड़ेंगे। हमारी सारी श्वसन की क्रिया अब मुख के द्वारा निष्पादित होगी। ये जल आपके राइट नॉस्ट्रिल से होते होते आपके लेफ्ट नॉस्ट्रिल से एक बूंद एक धार की तरह नीचे आएगा। बस इसी अभ्यास को 1 मिनट तक करना है। फिर यही क्रिया आप दूसरे तरफ से यानी लेफ्ट नॉस्ट्रिल से इसको लगाएंगे और ये राइट नॉस्ट्रिल से इस तरह जाएगा। करने की विधि को हम थोड़े बारीकी से देखते हैं। दोनों पाँव को थोड़ा थोड़ा फैला लेंगे। अपने नासिका के छिद्र में इसे इस तरह फंसा लेंगे। अब मुख को खोल के मुख से श्वसन करेंगे। गर्दन को थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे। आप लोग देख रहे होंगे। अब यही क्रिया आप दूसरे नोस्ट्रिल से लेंगे। इसके लिए आप लेफ्ट हैंड में इसको पकड़ लीजिए पॉट को, और अब लेफ्ट वाले नोस्ट्रिल में इसको इस तरह लगाइए। गले को थोड़ा सा ट्विस्ट कर लीजिए। अपने दोनों हाथों को पीछे रख लेंगे और जोर जोर से इसको छींकेंगे, ताकि पूरा हमारे नासिका में जो भी जल भरा है वो निकल जाए। अब हम शशांक आसन में इस प्रकार आ जाएंगे।
अपने ENT संबंधी अर्थात ईयर, नोज और थ्रोट संबंधी कोई भी समस्या है, कोई भी परेशानी उसको दूर कर सकते हैं। साथ ही साथ वातावरण में नाना प्रकार के विषाणुजनित, जीवाणुजनित गले संबंधी रोग होते जा रहे हैं, जैसे कि हमने पैंडेमिक सिचुएशन में देखा कि कोरोना महामारी से पूरे विश्व को आक्रांतित कर दिया। उसमें भी ये आपकी षटकर्म की जल नीति काफ़ी कारगर है। आपके नोस्ट्रिल को साफ रखेगा और हानिकारक जीवाणु बैक्टीरिया को मार देगा और आपके श्वसन प्रणाली को शुद्ध रखेगा। साथ ही साथ इसका अगर आध्यात्मिक महत्व देखा जाए तो ये काफ़ी व्यापक है। ये हमारे पिंगला और ईरा को बैलेंस करके सुषुम्ना का जागरण करता है, जिससे हम आत्म साक्षात्कार को उन्मुख होते हैं। तो सभी योग साधकों से निवेदन है कि ये अभ्यास आप प्रतिदिन जरूर करें। धन्यवाद।